तो ये एसी के अंदर यूज होने वाली डीसी मोटर है, इसका कनेक्टर हटा के मैंने पांचों भी वायर को सेपरेट कर दिया है। 99% एसी के अंदर जो डीसी मोटर आती है उसके अंदर का जो वायर का कलर कोड होता है सेम होता है। जो रेड वायर होती है 310 वोल्टेज डीसी, मतलब 280 से लेकर 310 वोल्टेज डीसी होता है। जो ब्लैक वायर होती है वो माइनस की वायर होती है ब्लैक। जो व्हाइट वायर होती है उसके बाद व्हाइट की वायर होती है, व्हाइट वायर होती है 15 वोल्टेज डीसी। जो येलो वायर होती है, येलो वायर होती है अपनी वेरिएबल स्पीड की वायर। ये इसके अंदर 0 से लेके मतलब 1 से लेके 5 वोल्टेज आता है। और बाद में सबसे लास्ट में जो वायर होती है फीडबैक की, ये फीडबैक की वायर 4 नंबर पे और येलो वायर 5 नंबर पे भी हो सकते हैं। मतलब ये दोनों इंटरचेंज एक दूसरे के जगह पे भी हो सकते हैं। फीडबैक के अंदर अपना वोल्टेज आता है 7 वोल्टेज से लेकर 14 वोल्टेज के करीब फीडबैक के अंदर वोल्टेज आता है।